बोट में जाएंगे। खाली खाली लंगर फेंका नैया बाना, लंगर फेंका नैया बाना, बस अब 3 महीना यही करेंगे। टूट गई नहीं वे जबरा लंगर कमजोर रहे तो टूट गई। मोटा रास्ता का बड़का गिरावी डाला, गिरावी फंस गए तो बूढ़े नहीं है, फिर कोई बचा नहीं। आधा आधा नैया ऐसे पूरा मतलब